साथियों, ये वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी है। इस वीडियो के माध्यम से मैं किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता, लेकिन जैसा कि आपको जानकारी मिली है कि कफ सिरप पीने से कुछ बच्चों के हालत नाजुक हुए हैं या मर गए हैं। ऐसी स्थिति में भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय के महानिदेशक की एक एडवाइजरी जारी हुई है। इस एडवाइजरी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिसमें साफ निर्देश है कि 2 साल या उससे कम के बच्चों को कफ सिरप न पिलाया जाए। 2 साल से 5 साल के बच्चों की यदि सर्दी जुकाम खांसी की प्रॉब्लम है तो किसी अच्छे डॉक्टर के दिशा निर्देश में ही कफ सिरप पिलाया जाए, वो भी न्यूनतम दिनों के लिए। 5 साल से ऊपर के बच्चों को कफ सिरप पिलाना है तो भी बिना डॉक्टर के सुझाव के सलाह के आप कफ सिरप पिलाने से बचें। घरेलू दादी माताओं के नुस्खे अपनाएं खांसी और सर्दी जुकाम से बचने के लिए। कारण है कि जो कफ सिरप होता है उसमें पेंट में मिलाया जाने वाला डाई एथिलीन ग्लाइकॉन नामक पदार्थ मिला होता है। वह पेंट में इसलिए मिलाया जाता है ताकि पेंट पतला हो सके। सिरप में इसलिए मिलाते हैं कि उसका टेस्ट थोड़ा सा मीठा हो और लोग आसानी से इंटेल कर सकें। डाई एथिलीन ग्लाइकॉन की अधिक मात्रा किडनी को फेल कर सकती है। खास तौर से 5 साल या उससे कम के बच्चों के लिए यह किडनी फेल्योर के लिए जिम्मेदार है। इसलिए साथियों, कफ सिरप अपने बच्चों को पिलाने से बचें। जरूरत पड़े तो बिना डॉक्टर के सलाह के न पिलाएं। जानकारी अच्छी लगे तो अपने इष्ट मित्र नाते रिश्तेदार को यह वीडियो शेयर करिए। जान है तो जहान है, जानकारी ही बचाव है।